Raja, please pick up the phone. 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 तो गाइस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा लगा या तो कौन सा पार्ट है जो आपको इस वीडियो में अच्छा नहीं लगा। अगर आपको ये रिंगटोन पसंद आई, आप ऐसा कौन सा रिंगटोन बनाना चाहते हो तो आप हम पे कमेंट कर सकते हो। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे, आप वहां से इसे इजीली डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आता है इसे भी ऑल पे सेलेक्ट कर लेना। देखिए इसका जो फायदा रहता है कि जब भी हम वीडियो डालते हैं तब आप नोटिफिकेशन पहुंच जाता है, यानी कि अगर हम सरल भाषा में बताएं तो आपको पता चल जाता है कि हाँ भाई वीडियो आ चुका है। और जो लोग हैं जो हम पे कमेंट करते हैं, जरा इस बात को सुन लीजिए, आप लोग भाई कमेंट तो करते हुए इस नाम का या फिर और किस नाम का रिंगटोन बना दो, लेकिन आप यहीं पे बहुत बड़ी गलती करते हो, क्या कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, जिस वजह से क्या प्रॉब्लम आता है कि जब भी हम वीडियो डालते हैं तब आप तक वीडियो नहीं पहुंचता। तो आप यार ये वाली गलती मत करो, अभी जाओ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लीजिए।